الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم حمد الصلاة کے بعد امیر المومنین خلیفۃ المسلمین داماد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ کے حوالے سے چند باتیں آج گفتگو کا عنوان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے موقع پر 9 ہجری میں عمرے کا ارادہ فرمایا تھا اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے کئی 100 صحابہ کے ساتھ احرام باندھ کر مقام حدیبیہ پر پہنچ گئے۔ سفیر اس کو بنایا جاتا تھا جو بڑا سمجھدار اور زیرک آدمی ہوتا تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جس کو اپنا سفیر بنا کے بھیجا وہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور نے انہیں سفیر بنا کر کے مکہ مکرمہ میں بھیج دیا اور 2 ٹارگٹ دیے اپنے سفیر کو، 2 باتیں فرمائیں۔ فرمایا ایک تو جا کے مکے والوں کو بتاؤ کہ ہم جنگ کرنے نہیں آئے، اللہ کے گھر کا دیدار کرنے آئے، اور بڑے پرامن طریقے سے ہم طواف کریں گے، سعی کریں گے، عمرہ کریں گے، لوٹ جائیں گے۔ یہ ہمارا واحد ایجنڈا ہے، اس کے علاوہ کوئی پروگرام نہیں ہے۔ اور دوسرا انہیں یہ بتاؤ ان لوگوں کو جو ایک زمانے سے مکہ مکرمہ میں کفار مکہ کے ظلم سہ رہے ہیں، ہمارے وہ غلام جو یہاں بڑی تکلیف میں ہیں، ان کو یہ خبر دے دو، عثمان انہیں میرا پیغام دے دینا کہ اب تمہاری مشکلات کے دن تھوڑے رہ گئے، اب بڑی جلدی اللہ تبارک و تعالی دین اسلام کو فتح عطا فرما دے گا۔ حضرت عثمان غنی تشریف لے گئے۔ جب حضرت عثمان غنی وہاں پہنچے تو کفار نے آپ کو روک لیا، انہوں نے کہا کہ آپ رکیے، دیر ہو گئی۔ ادھر ابو سفیان نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے صحابہ کو عمرہ نہیں کرنے دیں گے، آپ اگر چاہیں تو وہ سامنے بیت اللہ شریف ہے، طواف کریں، آب زمزم پئیں، حجر اسود پہ جائیں، مقام ابراہیم پہ جائیں، صفا مروہ کریں، آپ چاہیں تو کر لیں۔ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے میں تڑپ رہا ہوں کعبے کے طواف کے لیے، لیکن میں بیت اللہ کا طواف اسی وقت کروں گا جب آگے آگے مجھے میرے مصطفیٰ کریم نظر آئیں گے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ لوگ آج پوچھتے ہیں کہ بغیر مدینہ شریف جائے حج مکمل نہیں ہوتا، میں نے کہا مدینہ شریف کے بغیر حج ہو جاتا ہے پر مدینے والے کے بغیر نہیں ہوتا، اس لیے کہ حضور نے فرمایا صحیح مسلم میں خضوع انی مناسککم، حج کے طریقے مجھ سے سیکھو۔ اللہ نے تو کہہ دیا حج کرو، تفصیل تو بتائی نہیں، تو اب آپ کو حضور سے سیکھنا پڑے گا۔ مدینے کے بغیر تو شاید حج ہو جائے پر مدینے والے کے بغیر حج نہیں ہوتا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میں طواف ضرور کروں گا پر اس وقت کروں گا جب مجھے حضور آگے آگے نظر آئیں گے۔ ادھر ایک شخص نے حضور کی بارگاہ میں بھی کہا، اپنوں کا نہ پتہ ہوتا ہے، دل بدستاور کے حج اکبر است، جو دل ہوتے ہیں نا، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، یہ کئی دفعہ جسم علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں پر یہ اکٹھے دھڑک رہے ہوتے ہیں۔
तो दिल को दिल को राह होती है। अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस्माने गनी तो तवाफ कर रहे होंगे, सफा मरवा में होंगे, बड़ी मौज होगी, आप जमजम खोल के पी रहे होंगे। हुजूर ने सामने वाले का चेहरा गौर से देखा, फरमाया उस्मान को तुम ज़्यादा जानते हो कि मैं ज़्यादा जानता हूँ? या रसूल्लाह आप ही ज़्यादा जानते हैं। फरमाया फिर फिक्र ना करो, उस्मान मेरे बगैर तवाफ नहीं करेगा। बात ख़त्म हो गई, मेरे बगैर उस्मान तवाफ नहीं करेगा, ख़त्म हो। अब किसी ने अफवाह फैला दी, हज़रत उस्माने गनी को शहीद कर दिया गया। नबी पाक अलैहिस्सलाम तक भी खबर आई। हुजूर जानते थे हमारा दिल नहीं करता कोई इंतशारी बात करने को, लेकिन जब लोग करते हैं तो फिर दिल को तकलीफ होती है। अब यहाँ सब ने लिखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली, हुजूर परेशान हुए, सहाबा को मशवरे के लिए भी बुलाया, बैते रिजवान भी हुई। अगर इल्मे गैब होता तो ये सारा कुछ ना होता। और मैंने कहा खुदा के बंदे, अगर हुजूर अपना इल्मे गैब उस वक्त जाहिर करते तो हजरत उस्मान के लिए कुरान की आयतें ना नाजिल होती, इस बैत के तज़किरे ना होते। हर बात पे लोग माज़ल्लाह ताला। अब देखिए ना, यहाँ ये जुमला छोड़ने की क्या जरूरत है? तुम कौम को क्या दे रहे हो, लोगों को क्या बता रहे हो कि नबी पाक अलैहिस्सलाम अंधेरे में बैठ के फैसले कर रहे थे? क्या बता रहे हो? आज इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स बता देती हैं कि वो फलां किस तरह का माहौल है और आपने किस तरह करना है, तो तुम्हें अपनी खुफिया एजेंसियों के मुताबिक तुम फैसला करो तो कहते हो हम भाई अंधेरे में फैसला नहीं कर रहे, हमें रिपोर्ट है तो फैसला कर रहे हैं। और नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में तुम लोगों को ये बता रहे हो कि हुजूर अंधेरे में फैसला कर देते थे, पता ही नहीं था? किस तरह की बात करते हो? मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इस तरह का इल्म अता फरमाया है कि जो तुम्हारे जहन में हो मुझसे पूछो, मैं फौरन तुम्हें जवाब दूंगा। लेकिन लोग अड़ गए हैं, क्या किया जाए? और अजीब फलसफा है, यहां भी गिरा लगा दी, पता होता तो ये सारा। और मैंने कहा खुदा के बंदे, अगर ये सारा कुछ ना होता तो फिर ये आयतें कैसे नाजल होती? फिर सुबह कयामत तक हजरत उस्माने गनी की अजमतों का कैसे पता चलता? जब खबर मिली ना कि हजरत उस्माने गनी को शहीद कर दिया गया, तो हुजूर ने सहाबा को बुलाया, फरमाया आओ मेरी बैत करो, हालांकि बैत पहले हो चुकी, आओ दोबारा बैत करो। या रसूल अल्लाह किस चीज की बैत करनी है? तो नबी पाक ने फरमाया मेरे हाथ पे बैत करो कि हम उस्माने गनी के खून का बदला लिए बगैर यहां से जाएंगे नहीं, हम उस्मान के खून का बदला लिए बगैर यहां से जाएंगे। और हवाला किसी ने देखना हो अल्लामा इस्माइल हक्की का तो मैं दिखाऊंगा, जिस शख्स ने दौड़कर सबसे पहले नबी पाक की बैत की वो मौला अली शेर खुदा थे। कह या रसूल अल्लाह जाना ही नहीं उस्मान के खून का बदला लिए बगैर, सबसे पहले शेर खुदा आगे बढ़े। आज लोग इन्हीं लोगों में इख्तलाफ दिखाने की कोशिश करते हैं, सैयला हासिल करते हैं, सबसे पहले दौड़कर हजरत शेर खुदा आगे बढ़े। का हुजूर मैं बैत करता हूं, नबी पाक ने सहाबा के हाथों में बैत हो रही है। ये वो वाला वाकया नहीं जो उस चौक में पेश आया था, ये वो वाला वाकया नहीं जो मेरे साथ हुआ था तो मैं आपको सुना रहा हूं, ये वो वाला वाकया है जो रब को इतना पसंद आया कि अल्लाह ने कुरान पाक में बयान फरमा दिया है। इसकी अहमियत का अंदाजा लगाया कि रब करीम को इतना महबूब है ये अंदाज के कुरान में बयान किया। एक दरख्त था, कांटों वाला दरख्त, उसको शारहीन ने लिखा है, कुछ लोग कहते हैं बेरी का दरख्त था। नबी पाक दरख्त के नीचे बैठ गए, फरमाया बैत करो सारे। किन के लिए बैत हो रही है? हजरत उस्माने गनी के लिए। एक बैत दीन के लिए हुई, कुरान के लिए हुई, हदीस के लिए हुई, अल्लाह की तौहीद के लिए, और आज नए सिरे से बैत हो रही है किसके लिए? बोल के बताइए। हजरत सैयदना उस्माने गनी रदी अल्लाह तआला, उस शख्स की अजमत का कोई अंदाजा कर सकता है जिनके लिए नबी पाक ने खास करके तख्सीस करके एज ए स्पेशल बैत ली। और सहाबा ने जब बैत की तो अल्लाह को इतनी पसंद आई कि कुरान मजीद की सूरह फतह की आयत नंबर 18 में बयान किया, फरमाया लकद रदी अल्लाह अनिल मुमिनीन इज युबाजिउनका तहत शजरा। फरमाया महबूब तहकीक अल्लाह उन मोमिनों से राजी है जो दरख्त के नीचे आपकी बैत कर रहे थे। तहकीक अल्लाह उनसे राजी हुआ उन ईमान वालों से जो दरख्त के नीचे आपकी बैत कर रहे थे, दरख्त के नीचे तहत शजरा। कुरान मजीद के अल्फाज अगर आप गौर करेंगे तो आपको हजरत उस्माने गनी की अजमत का पता चलेगा और इस वाक्य की हसासियत की आपको समझ आएगी कि बैतें तो मस्जिद में भी हुई, लेकिन नाम लेके नहीं कहा महबूब जिन्होंने मस्जिद में बैत की,
नाम लेके नहीं कहा, हालांकि वो बैतें भी अल्लाह को बड़ी महबूब है। बैतें तो मेरे भाई नबी पाक ने बैतुल्ला शरीफ के पास भी की, मस्जिद नबी में भी की, लेकिन यहां नाम लेकर कोई भूल ना जाए। किसी ने कह देना था कोई और बैत थी जी, लोग शरा कर रहे हैं ना मर्द, वो तो किसी और की बैत। नाम लेके का महबूब तहत शजरा, वो जो दरख्त के नीचे बैत हुई, वो जो बैत दरख्त के नीचे हुई और जिन्होंने बैत की, लकद रदी अल्लाह अनिल मोमिनीन, तहकीक अल्लाह उन मोमिनों से राजी हो गया, अल्लाह उन मोमिनों से। सही बुखारी सही मुस्लिम में सहाबा ने पूछा यार रसूलल्लाह अल्लाह किस तरह राजी हुआ है, फरमाया आज जिस जिसने मेरे हाथ पे बैत की है रब करीम ने वादा कर लिया सबको जन्नत अता फरमाएगा, जन्नती हो गए सारे। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु की ये अजमत ये शान कुरान पाक ने बयान कर दी कि हजरत उस्मान के नाम पर सहाबा जमा हुए तो अल्लाह तबारक व ताला ने उस वाक़े का जिक्र कुरान मजीद में फरमा दिया। मेरे अजीज दोस्तों, हजरत उस्मान गनी को अल्लाह ने बड़ी शानें अता फरमाई, बड़ा मर्तबा दिया, बड़े हसीनो जमील बड़े खूबसूरत आदमी थे। देखो ना क्या शान है हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन। ये ज़िन्नुरैन का क्या माना है? दो नूर कौन है? हुजूर की दो साहबजादियां। आला हजरत फरमाते नूर की सरकार से पाया दोशाला नूर का, नूर की सरकार से पाया दोशाला नूर का, हो मुबारक तुझको ज़िन्नुरैन जोड़ा नूर का। दो नूरों वाले हजरत उस्मान गनी, एक बेटी का निकाह किया वो विशाल कर गई तो महबूब ने दूसरी बेटी का भी निकाह कर दिया। ये जो बेचारे प्रापोगंडे वाले होते हैं ना, ये पहले दिन से सिर्फ प्रापोगंडे में ही है, ये ना मुहिब बन सके ना महबूब बन सके, इनका इनका ना कोई अपना हुआ ना इन्हें किसी ने अपनाया, ये प्रापोगंडे वाले ही हैं सारी जिंदगी, चैम गोइयां कानों में बातें, अपना अपना मिजाज है ना जी, जिसके हिस्से में जो ड्यूटी आई। कुछ लोग वहां भी मुनाफिकीन चैम गोइयां करने लगे, दूसरी बेटी भी दे दी, महबूब के कानों तक आवाज गई, फरमाया ज्यादा बातें ना करो मेरी 40 भी होती, वह खत्म हो गई बात, तुम दो तीन की बात करते हो। हदीस मुबारक के लफ्ज है, नबी पाक ने फरमाया मेरी 40 भी होती, एक के बाद दूसरी इंतकाल करती रहती, मैं सारी उस्मान को दे देता। हद हो गई भाई, इतना बड़ा मर्तबा, चैम गई ना करो दूसरी भी दे दी, मेरी 40 भी होती। इस हदीस का तर्जमा यह है कि महबूब फरमाते हैं कि मुझे उस्मान पर एतबार ही बड़ा है, मुझे उस्मान प्यारा ही बड़ा है, उस्मान गनी की अजमत ही बड़ी है। फरमाया मेरी 40 भी होती तो मैं सारी यके बाद दीगर हजरत हजरत उसामा बिन ज़ैद रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं नबी पाक ने अपनी साहबजादी हजरत रुकैया रदी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत उस्मान गनी के साथ किया, तो दोनों मियाँ बीवी प्यारे बड़े थे, हसीनो जमील बड़े, हजरत उस्मान बड़े नफीस आदमी थे, बड़ी नफासत थी, कपड़ा सादा पहनते थे, लेकिन लोग कहते हैं कभी हमने उनके कपड़ों पर धब्बा नहीं देखा, चेहरे पर इतना सा गर्द का निशान नहीं देखा। हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा खर्चा मेकअप का आता है, पता है आपको जी? अब अगली जो बात करनी है उस पर, अपने आपको वक्त कितना देते हो सजने में सवरने में तैयार होने में, कितना वक्त लगाते हो? फरमाने लगे तो उस्माने का नहीं, इतना तो टाइम ही नहीं है कि अपने आप को दिया जाए, तो कब्र इतने प्यारे कैसे लगते हो? फरमाने लगे अपनी वजह से नहीं लगता, हुजूर की वजह से प्यारा लगता। कब किस तरह? फरमाने लगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वुजू दिया है, फरमाया एक दफा वुजू करके आईने के सामने खड़ा होता हूं, जो लगता है अल्लाह ने मेरे चेहरे को पहले से ज्यादा नूर अता कर दिया है। देखे ना, बाकी जिस्म छुपा हुआ है और जो जाहिर है उस पर वुजू का हुक्म है, हाथ जाहिर है तो वुजू कर लो, पैर पर्दे से बाहर है तो उनको धो लो वुजू में, चेहरा पर्दे से कपड़ों से बाहर है तो इसको वुजू में। तो उस्माने का नहीं फरमाते 5 वुजू तो मैं ताजा करता हूं, पिछला हो भी तो नई नमाज ताजे वुजू से पढ़ता हूं, और फरमाते अगर मेरा कुरान मजीद खोलने का इरादा बन जाए तो फिर वुजू 6 भी हो जाते हैं, और तहज्जुद के वक्त उठूं तो 7 भी हो जाते हैं। फरमाते अलहदा से दुरूद पाक पढ़ने बैठूं तो फिर 10-11 वुजू भी हो जाते हैं, मैं वुजू करता रहता हूं तो अल्लाह ताजगी अता कर देता है। हजरत उसामा बिन ज़ैद हुजूर के गुलाम ज़ादे, फरमाते मैं छोटा सा था तो नबी पाक के घर में गोश्त पका, तो सरकार को चारों बेटियों से बड़ा प्यार था, हजरत फातिमा से ज्यादा है लेकिन चारों बेटियों से
बड़ी मोहब्बत थी। हजरत रुकैया और जनाब उस्मान गनी के घर में उसामा बिन ज़ैद कहते हैं हुजूर ने मुझे सालन देने भेजा, मैं छोटा सा था और अभी पर्दे की आयतें भी नहीं आई थी, हुक्म भी नहीं आया था। कहते मैं सालन देने गया, वापस आया तो मैंने उन दोनों को बैठे देखा, तो मैंने इतने हसीन मियां बीवी कभी देखे नहीं थे और मैं मेरी तबीयत खेल उठी। फरमाते जब वापस आया ना, सरकार ने मेरा चेहरा देखा, मैंने तो बात करनी नहीं थी, हुजूर ने छेड़ दी। फरमाया मेरी बेटी और दामाद को देख के आए हो? या रसूलल्लाह देखा देख आया हूं। फरमाया ऐसा हसीन जोड़ा दुनिया में कभी देखा है? कर या रसूलल्लाह अल्लाह की इज्जत की कसम कभी देखा ही नहीं। ये जाहिरी हुस्न अल्लाह ने हजरत सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हो को अता। एक बात मेरी याद रखना, हुस्न जाहिर का नहीं होता, हुस्न जाहिर का नहीं होता, जाहिर का मेकअप होता है, हुस्न हमेशा बातिन का होता है। जिन लोगों के अंदर मासूमियत होती है उनके चेहरों पे भी आई जाती है। कोई नहीं समझ आई शायद आपको, अंदर अगर बंदा कड़वा हो ना, कुसैला हो, चेहरा नहीं रोशन होता। इसकी दलील हदीस में मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह अल्लाह का वली कौन होता है? फरमाया जिसका चेहरा देखने से अल्लाह याद आए। तो विलायत का ताल्लुक दिल से है, चेहरे से नहीं। विलायत का ताल्लुक बोलिए दिल से है, चेहरे से विलायत का ताल्लुक नहीं है। लेकिन हुजूर ने दलील क्या दी? चेहरा देखो तो अल्लाह याद आए। गोया महबूब ने फरमाया कि दिल अगर वली का हो तो फिर अल्लाह ताला दिल की बरकत से चेहरा भी नूरानी अता फरमा देता है, चेहरा भी नूरानी। बहुत सारे मैंने ऐसे बुजुर्गों को देखा जिनके रंग गोरे नहीं थे पर नूरानी थे। हमारे अल्लामा फैज़ अहमद अवैसी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मेरे उस्ताद गिरामी का रंग गोरा नहीं था, लेकिन जो बाबा जी को देखता था फिदा ही हो जाता था। रंग गोरा नहीं था, गंदमी था, लेकिन क्या बात थी चेहरे की मासूमियत की। तो याद रखे हजरत उस्मान गनी के बातिन में जो हुस्न था, जो वकार था, वो चेहरे से छलकता था। चंद खूबियां बड़ी ज्यादा थी हजरत उस्मान गनी में, बहुत ज्यादा थी चंद खूबियां। एक बहुत बड़ी खूबी हजरत उस्मान गनी की जिसको नबी पाक ने बड़ा चाहा, वो था हजरत उस्मान गनी का सखी होना। माला वाले सखी नहीं होंगे, माला वाले सखी उनके पास तो पैसा वाफर होता है, किसी वक्त 10,000 का तावनकारी देते हैं किसी के साथ, वो सखी नहीं होते भाई। किसी किसी एक बंदा 1.5 करोड़ की असामी है तो किसी को 20,000 का तावन कर दे, सखावत थोड़ी है। करोड़ों रुपया इसके पास पड़ा हुआ है। माला वाले सखी ये मियां साहब ने कहा, माला वाले सखी नहीं होंगे थे, सखियां कुल माल नहीं होंदा, सखियां कुल माल है, इसलिए कि जमा करेंगे तो रहेगा ना, वो सखी जमा करता ही नहीं। माला वाले सखी नहीं होंगे, सखियां कुल माल नहीं होंदा, इथे उथे दोवीं जहानी सखी कंगाल नहीं होंदा। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस दिन हुजूर ने तबूक के लिए जैश उसरा के लिए ऐलान किया ना, तो हजरत उस्मान गनी फरमाते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक तो सारा माल ले आए थे, जनाब उमर आधा ले आए थे, मौला अली शेर खुदा ने जी खोल के दिया था, लेकिन 800 घोड़े बमा पालान की जरूरत थी, यानी 800 फौजियों का खर्चा। अपने लफ्जों में बात कर रहा हूं, फौजी का खर्चा क्या होता था कि फौजी का घोड़ा भी चाहिए, घोड़े के साथ कजावा भी चाहिए, तलवार भी चाहिए, नेजा भी चाहिए, तीर भी चाहिए, लोहे की जैकेट भी चाहिए। हजरत उस्मान गनी कहते हैं नबी पाक ने ऐलान करना शुरू किया, एक दफा ऐलान किया तो मैंने कहा हुजूर 200 फौजी का खर्चा मेरा। तो नबी पाक ने दूसरी दफा ऐलान किया तो कोई उठा ही नहीं, जिन्होंने देना था वो तो सारा कुछ पहले ही दे चुके थे, कोई उठा नहीं। कहते मुझे बड़ा अजीब लगा कि मेरे मुस्तफा ऐलान करें। हजरत उस्मान गनी फरमाते हैं, शाह वलीउल्लाह साहब ने इजालतुल खिफा में लिखा है कि यूं पकड़ के कहते मैंने अपना ना गिरेबान पकड़ लिया, उस्मान तेरे नबी को ऐलान करना पड़ रहा। कहते 1,000 फौजी का खर्चा चाहिए था, 1,000 का। उस्मान कहते तीसरी दफा हुजूर ने ऐलान किया तो कहा यार सुल्ला 200 और डाल ले। सुनो सखी किसको कहते हैं। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं मेरे पास कुल खर्चा मेरे पास 800 फौजियों का था, मैं सारा कुछ भी घर से ले आऊं तो 1,000 मैं फिर भी पूरा नहीं कर सकता था। लेकिन जब नबी पाक ने चौथी दफा कहा ना कि उठो भाई अभी खर्चा चाहिए, उस्मान कहते मुझे लगता था मेरे गिरेबान फट जाएगा, यार मेरे महबूब को ऐलान करना पड़ रहा है,
उस्मान ने कहा नहीं। फरमा तो मैं उठ के खड़ा हुआ। मैंने कहा हुजूर अब आपने ऐलान नहीं करना, आप 1000 ही मेरे खाते में डाल दें, मैं सबका बंदोबस्त करा दूंगा। फरमाते मैंने 200 फौजी का खर्चा पकड़ दकड़ के पूरा किया। 200 का खर्चा। गरीब असल में अल्लाह से तजारत नहीं करता, इसलिए अमीर नहीं होता। गरीब अल्लाह से तजारत करे ना, अल्लाह से उसके रस्ते में 200 दे के 70 गुना की उम्मीद रखे, यहां भी वहां भी, फिर अमीर हो जाए। ये तजारत नहीं करता, ये कहता है अल्लाह के रस्ते में अमीर खर्च करेंगे, मेरी नहीं ड्यूटी। हजरत उस्मान का नहीं, कहते मेरे पास 800 का बंदोबस्त था, मैंने 1000 का दिया। हुजूर तशरीफ ले गए, फरमाते हैं जिहाद से जब वापसी हुई ना, एक ऐसा सौदा था जिसमें से मुझे नफे की उम्मीद ही नहीं थी, पर अल्लाह ने मुझे 11 गुना नफा अता फरमाया। माला वाले सखी नहीं होंगे, सखियां कुल माल। देखे ना जन्नतुल बकी, वो वाला कब्रस्तान जिसमें कोई दफन हो जाए तो नबी पाक की सिफारिश का हकदार हो गया। वो वाला कब्रस्तान जिसका नाम ही जन्नत है। वहां ना एक यहूदी अपने जानवर बांधा करता था, तो सरकार एक दिन उस तरफ गए तो वापस आए। हजरत उस्मान गनी करीब खड़े थे, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस्मान उस जगह की तरफ जरा चक्कर लगाना, जगह बड़ी अच्छी है। उस्मान गनी गए, जगह खरीद के वापस आ गए। हुजूर ने फरमाया हुआ है, अर्ज की हुजूर खरीद आया हूं। फरमाया मैंने तो चक्कर लगाने का कहा था। कहा या रसूलल्लाह आपने ये भी तो फरमाया था जगह बड़ी अच्छी है, तो जिसको आपने अच्छा कह दिया यहूदी के पास तो नहीं ना रहनी चाहिए। तो मैंने खरीद दी। शर्म नहीं आती लोगों को हजरत उस्मान के बारे में बात करते, जिस कब्रस्तान में सैयदा पाक बीबी साहिबा हजरत फातिमा जहरा आराम कर रही है, वो जमीन हजरत उस्मान ने तोहफा दी है। हया नहीं आती बात करते, शर्म नहीं आती। ये सदका सैयदा फातिमा का ही है, उन्हीं के लिए अल्लाह ने तोहफा दिया, पर उसके पैसे हजरत उस्मान गनी ने अदा किए। फिर उस कब्रस्तान में सैयदा पाक ने आराम किया, फिर उसी कब्रस्तान में उस्मान इब्ने मज़ऊन ने आराम किया, फिर उसी कब्रस्तान में हजरत हलीमा सादिया लेटी हुई है, उसी कब्रस्तान के अंदर नबी पाक की ज़ौजा सैयदा आयशा आराम करती है, फिर उसी जमीन पर मेरे महबूब के प्यारे नवासे इमाम हसन आराम फरमाए। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बात करते, तेरी जुबान नहीं कांपती? उनको बात करता जिनके तोहफे अहले बैत नबुव्वत ने कबूल फरमाए, और वहां आराम करने उन्होंने पसंद किया। इतना बड़ा जुर्रतमंद हो गया तू। हजरत सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला ने सखावत की तो कमाल कर दिया हजरत उस्मान गनी। और फिर जरूरत से ज्यादा पैसे दे के, वो कुएं की बात बड़ी मारूफ है, मैंने बस इशारा करना है। नबी पाक ने भी ऐलान किया तो बड़ा ही ऐलान कर दिया। फरमाया वो मीठे पानी का कुआं है, कब्जा यहूदी का है, जो बंदा खरीद कर वक्फ करेगा ना उसे क्या मिलेगा? तो हुजूर ने फरमाया मेरी जेब में जन्नत की टिकट है, मैं उसे जन्नत दे देनी। ये है अर्ज जन्नत, ये तैबा की जमी है, जन्नत भी यही माल के, जन्नत भी यही है, जन्नत ले ले मुझसे, ले ले। हजरत उस्मान गनी गए, उसको कहा भाई कुआ मेरे हाथ बेच दे। कुएं की कीमत थी 500-700 दिनार। तो हजरत उस्मान 500-600 दिनार कुल कुएं की कीमत थी। जनाब उस्मान गनी गए, यहूदी को पता था कि ये खरीदना चाहते हैं। फरमाया यार ये कुआं बेच दो। कहने लगा नहीं बेचना। फरमाया कीमत मुंह मांगी। कहने लगा कीमत मेरी मर्जी की। कहा तुम्हारी मर्जी की, अपनी अपनी औकात होती है ना कीमत लगाने की, तुम्हारी मर्जी की। कहने लगा मेरी शर्त है, मैं एक दिन के लिए कुआं दूंगा, एक दिन मैं एक दिन आप। फरमाया ये भी मंजूर है। कितने पैसे? उसने कहा मैं 3000 दिनार लूंगा, 500-600 का। हजरत उस्मान गनी फरमाने लगे तूने अपनी औकात के मुताबिक 3000 मांगा है, मैं 40000 लेके आया था। अपनी औकात के मुताबिक मांगा, 40000 दिनार मेरी जेब में। यहूदी कहने लगा उस्मान तू ताजर है, और आम ताजर नहीं, आलमी सतह का ताजर है। लोग तेरी तजारत की मिसालें अरब में देते हैं, पर 500-600 का कुमार 40000। फरमाने लगे मसला कुएं का नहीं, मसला मुस्तफा के फरमान का है। वो जो हुजूर का फरमान पूरा करना है ना, उसके लिए 40000 थोड़े हैं, मेरे पास थे ही इतने जो लेके आया हूं। हजरत उस्मान ने पैसे चुकाए, उसने कहा एक दिन पानी मिलेगा। फरमाया मंजूर है। वो एक दिन बेचा करता था पानी। हजरत उस्मान ने ऐलान कर दिया जो मेरा देना है ना फ्री पियो, अपने भी पियो, बेगाने का ऐलान कोई नहीं करना, मेरा कोई प्रोग्राम नहीं।
इन आप मतलब अलका अलका ऐसे ऐसे देखेंगे, सोचेंगे, गौर करेंगे, ओ भाई पैसा भी बांटने से, चलो बोलो तो सही ना, इस पर भी आप हम ही तो भरे ना, सच्ची बात कर तो लेनी चाहिए ना। चले अमर आप 2 साल के बाद कर लेना, 6 साल के बाद कर लेना, पर हाँ ना तो सही करे ना। पैसा भी हमेशा बांटने से, मुल्ला रूमी रहमतुल्लाह ने फरमाते कुएं से सादा पानी निकल जाए तो ताजा आ जाता है, और अगर पानी कुएं के अंदर रहे सारा खत्म ना हो तो बासी हो जाता है। इसलिए फरमाया करते थे मैं उस कुएं से पानी पीता हूं जिसपे रश ज्यादा होता है, लेकिन वहां से पानी खत्म होता है तो ताजा आता रहता है। फरमाते तू अल्लाह के रस्ते में सारा खर्च कर दे, अल्लाह ताजे अता कर देगा और पहले से ज्यादा अता कर देगा। मेरा आपका मसला यह है कि तजारत बंदों के साथ है, बंदों के साथ जो तजारत है ना, बंदे कंजूसी कर जाते हैं। बंदे का तो सही काम चल जाए तो पार्टनर को फारग कर देता है, या तो फारग है, और अगर कभी किसी की दुकान में कोई किराएदार अच्छा उसकी दुकान चल जाए तो मालिक कहता है तू जा अब दुकान मैंने खुद खोलनी है, वो फारिग कर देता है। बंदों का तो मिजाज है। और अल्लाह तबारक व तआला से जब तजारत होती है ना, मैंने ऐसे लोग देखे जिनके घरों में लाखों रुपया महाना आता है, गुर्बत नहीं जाती। उनको सोचना चाहिए कि कसरत वाला पैसा आया है पर बरकत वाला नहीं आया। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि मैंने पहले भी मैं बड़ा ताजर था, लेकिन जब से मुस्तफा के नाम पर खर्च करना शुरू किया फिर कहां कहां से आया कब। और बड़ी सियानी बात फरमाते हैं, आप फरमाते हैं मैं कलमा पढ़ने से पहले तजारत को वक्त ज्यादा देता था, और मुसलमान होने के बाद मैंने तजारत को टाइम थोड़ा दिया पर अल्लाह ने रोजी मुझे ज्यादा अता फरमाई। इसलिए बरकत पर हमारी तवज्जो नहीं रही, गैबी खजानों पर ख्याल हमने छोड़ दिया है। गैबी खजानों से जो चीज मिलती है वो ज्यादा मिलती है, जो मादी जराए से मिलती है वो चीज कम होती है। हजरत उस्मान गनी पर इल्जाम लगा जब आपका दौरे हुकूमत था, ये याद रखें कि सबसे ज्यादा इल्जाम हजरत उस्मान गनी पर लगाए गए। जिन बंदों के कद काठ ज्यादा होते हैं उनके खिलाफ प्रोपोगंडे भी लंबे चौड़े ही होते हैं। बड़ी बड़ी याद बात याद रखना, कहा गया कि हजरत उस्मान लोगों को नवाजते बड़ा है, बड़ा देते हैं हजरत उस्मान गनी। तो हजरत उस्मान गनी फरमाया करते थे हुक्मरान तो मैं आज बना हूं तो मैं तो पहले भी बड़ा देता था, वो किस खजाने से देता था। आप जवाब दिया करते, देखे जरा लाखों लोग हज करने आते थे पर हजरत उस्मान गनी हज करने जाते तो ऐलान कर देते कि कोई हाजी हज के मौके पर आके खाना ना पकाए, सबको खाना उस्मान गनी अपनी जेब से दिया करेंगे। मीना में लंगर खाना होता था हजरत उस्मान गनी का, मीना में फरमाते थे खाओ हाजियों जितना खा सकते हो। और फिर हजरत उस्मान गनी का ऐलान था, खुद्दाम को कहते थे मैं आखिर में खाऊंगा, पहले मेरे सारे आने वाले हाजियों को खिलाया जाए। एक मुझसे ना एक दोस्त ने सवाल पूछा 4-5 दिनों के, कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो बंदे को ना चौराहे पे ला के खड़ा कर देते हैं, जिंदगी में ना भूलने वाले सवाल होते हैं। एक शख्स ने सवाल पूछा, कहने लगा ओकाड़े दीनी और मजहबी घराना है, ओकाड़े से ताल्लुक है, मेरे साथ मोहब्बत का रिश्ता है। कहने लगे बेटी की शादी कर दी है रावलपिंडी में, आपकी भी बेटियां हैं मेरी भी बेटी है, बेटी की शादी कर दी है रावलपिंडी में, अब बच्ची चंद दिन रहने आई है, पूछना यह है कि नमाज पूरी पड़ेगी कि कसर पड़ेगी। तो मेरा तो उसने काम कर दिया, हद हो गई, रो रो के बुरा हाल। मैंने कहा यार तू बंद कर दे फोन, रात को बताऊंगा। क्या पूछ लिया यार तूने, बेटी बेटी मुसाफिर नहीं होती, बेटी तो महारानी होती है बाप के घर की, तो बेटी मतलब कैसे बताऊं कि दिल करता है कि बेटी वो सिर्फ हंसे, वो रोए कभी ना, ये दुआ होती है। तो तूने इतना बड़ा सवाल क्यों किया। महाराज उलमा को कुछ चीजों के जवाब देने पड़ते हैं। मैंने कहा मैं रात को बताऊंगा। रात को फिर फोन आया कि आप वो बड़ी जल्दी जवाब देने के आदि हैं तो देर क्यों कर दी। तो मैंने कहा यार जवाब तो मेरे पास था लेकिन हिम्मत नहीं थी अभी। तो मैंने कहा कि अगर तो बेटी आई है वालिद के घर में और अब्बा जी का प्रोग्राम है उसे जायदाद में से हिस्सा देने का, तो फिर तो बेटी नमाज पूरी पड़ेगी, लेकिन अगर अब्बा जी ने अलहदा करके अंगूठा लगवाना है तो फिर बेटी मुसाफिर है। अगर अब्बा जी ने उसको अलहदा करके अंगूठा लगवाना है ना कि दे दे भाइयों को, खैर है तेरी शादी पे खर्चा कर दिया है, अगर अब्बा जी के दिल में, मैंने कहा ये अब्बे से फतवा पूछ लो, अगर अब्बा जी के दिल में चोर है ना कि बेटी को देना कुछ नहीं
तो फिर बेटी ने नमाज कसर पढ़नी है, इसलिए कि फिर वो वहां हिस्सेदार, उसकी दलील हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला ने हज के लिए तशरीफ ले गए तो लोगों ने हजरत उस्मान गनी से कहा कि नबी पाक भी कसर नमाज पढ़ते थे, हजरत उमर भी हज के मौके पर कसर पढ़ते, हजरत अबू बकर भी, आप क्यों पूरी पढ़ते? फरमाया उनका मक्के में घर कोई नहीं था, मेरे तो पूरे के पूरे बाग हैं, तो मैं यहाँ मुसाफिर नहीं हूँ, मैं यहाँ मुकीम हूँ। तो अगर तो बेटी का हिस्सा भी है अब्बा जी के घर में तो फिर वो नमाज पूरी पढ़ेगी, लेकिन अगर अब्बा जी ने अल्लाह ताला खैर फरमाए बेटों के हक में फैसला सुना दिया है और उन्होंने बेटी से कह दिया है कि छोड़, जो बेटियां हिस्सा लेती हैं उनके भाई नहीं मिलते, तो ना मिले भाई कोई अर्ज नहीं, जरूरी है जालिम भाइयों से राबता रखना जो खा जाए बहनों का हिस्सा। वालिद जालिम है, जालिम जालिम है बाप, बेटे को हिस्सा देता है बेटी को नहीं देता। और ये डेढ़ मुरब्बे वाले जागीरदार की बात नहीं कर रहा जिसका चार मरले का मकान है उसकी बेटी का भी हिस्सा बनता है, क्यों खाते हो बेटियों का हिस्सा? डर नहीं आता अल्लाह ताला से? क्यों खाते हैं लोग बेटियों का हिस्सा? जब अल्लाह रसूल ने रखा है तो क्यों खा जाते? और फिर कहते हैं जनाब बड़ा प्यार है बेटी से, रोने धोने के लिए प्यार है। तो याद रखें हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला का लंगर चलता था। तो मेरे भाई एक और बहुत बड़ी खूबी हजरत उस्मान गनी की, तीसरी, वो ये थी कि आप में अल्लाह ने बहुत ज्यादा हया रखी थी। आज ना अगर आप नाराज ना हो तो हमारी हुकूमतों में जो बदतमीज ज्यादा होता है उसका ओहदा ज्यादा होता है, उसको अच्छा ओहदा मिलता है जो बदतमीजी ज्यादा करता है। और हमारे यहां नौजवान समझते हैं कि खुल के फिरना, खुल के खाना, मर्जी का लिबास पहनना। हमारे एक बुजुर्ग फरमाया करते थे जब से पैसे लोगों के पास ज्यादा आए हैं लिबास छोटे हो गए, पैसा ज्यादा आ गया कपड़े जिस्मों पे सुकड़ गए। लोग समझते हैं कि बस जो दिल में आए कह देने का नाम जमहूरियत है, आजादी राय है। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला नो शर्मो हया के पैकर थे, बड़ा पैसा था, बड़ा कुछ था, लोग डरते थे, सरदार भी थे, जो चाहते कर सकते, रोब तारी होता। लेकिन उस्मान गनी को जब भी कोई देखता था किसी कोने में बैठे नजर आते थे, छुपे हुए, पीछे, शर्मो हया, नफासत पसंदी, बढ़ बढ़ के आगे होना, हर वीडियो में शामिल होने की कोशिश करने का नाम प्यार नहीं है। नफासत पसंद जो लोग होते हैं वो अक्सर छुपे हुए होते हैं, उनका पता ही नहीं होता लोगों को पीछे दरअसल है कौन। देखिए ना बड़ी मारूफ हदीस है सही मुस्लिम में, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे, हुजूर ने तामत मुबारक बांधी हुई थी, लेटे हुए थे सरकार। तो सर जब आदमी लेटते थे ना, हमारे बुजुर्ग भी जब लेटते हैं तो तामत को समेटा करते थे तो घुटनों तक आ जाती थी, देखा ना आपने, घुटनों तक तामत आ जाती जब लेटते। तो सरकार भी लेटे थे, पर्दे की अभी आयते नहीं आई थी, दरवाजे पे दस्तक हुई, हजरत आयशा सिद्दीक अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह मेरे अब्बा जान जनाब अबू बकर सिद्दीक आए। हुजूर ने फरमाया बुला लो। हजरत आयशा कहती हैं वो आके बैठ गए, हुजूर लेटे रहे, फिर दस्तक हुई, अब कौन है? का सैयदना फारूक आजम। का आयशा आप साथ वाले उजरे में चली जाओ। अम्मा जी वहां चली गई। थोड़ी देर के बाद हजरत उमर आए, हुजूर लेटे रहे, जनाब आयशा कहती हैं फिर दस्तक हुई, अब कौन है? फरमाया उस्मान गनी। नबी करीम ने फरमाया उसे कहो जरा ठहर जाए। हजरत उस्मान ठहरे तो हुजूर उठ के बैठे, तहमत मुबारक को ठीक किया, फिर अपने कुर्ते मुबारक को सीधा किया, फिर दस्तार को सीधा किया, फरमाया अब बुलाओ उस्मान गनी को। हालांकि जाहो जलाल हजरत उमर का ज्यादा है, हालांकि वकार मकाम हजरत सिद्दीक अकबर का ज्यादा है, अब बुलाओ उस्मान गनी को। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला नो आए, बैठे, बातचीत हुई, तीनों चले गए। हजरत आयशा सिद्दीका कहती है मेरे ज़हन में सवाल रह गया, मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वो दो लोग आए, आप बैठे रहे, उस्मान आए तो आपने एहतमाम किया, क्या लफ्ज है और लफ्जों में तासीर है, और जुमले दो कहे नबी पाक ने लेकिन कितना बड़ा उनका मर्तबा बयान किया। फरमाया आयशा मैं उस शख्स से हया ना करूं जिससे अल्लाह के फरिश्ते भी हया करते हैं, मैं उससे हया ना करूं जिससे अल्लाह के फरिश्ते भी हया करते। हजरत उस्मान गनी फरमाया करते थे मैंने जब से हुजूर का चेहरा देखा है दोबारा पलट के अपनी शर्मगाह भी कभी नहीं देखी, गोया मैंने अपनी आंखों का वजू नहीं तोड़ा जब से हुजूर का। फरमाते जब से ये हाथ नबी पाक को बैत के लिए दिया है फिर गंदगी में नहीं जाने दिया मैंने सीधा हाथ। हजरत उस्मान गनी फरमाया करते थे मैं अपने घर के अंदर अपने गुसल खाने में चार दीवारी के अंदर भी कपड़ों समेत गुसल करता हूं,
मुझे हयात ही है गुसल खाने में भी कपड़े। और सुनो एक और बड़ी बात, अहम आप फरमाया करते थे मेरी जो महरम औरतें हैं ना, महरम पुप्पी खाला, मेरी जो महरम औरतें हैं, फरमाया करते थे मैंने कभी उनके भी चेहरे आंख भर के नहीं देखे, उनके भी चेहरे कभी मैंने आंख भर के नहीं देखे। जो मेरी महरम औरतें हैं पुप्पी खाला, फरमाते थे उनसे भी जब बात करता हूं तो मैं चेहरा झुका के। हमारे यहां तो कजन कजन एक दूसरे से सलाम लेते हैं लड़कियां लड़के, कजन कजन एक दूसरे से सलाम लेते हैं। बच्चियां आया करती थी तो मेरी कभी कभी मुझे बताया जाता था, मैंने एक पाबंदी लगा दी बच्चियां जब मदरसे में आती थी कि जिन आज जो दूर से बच्ची आए उसको जिस आदमी का नाम लिखा हो बताया जाए वही लेने आए। एक दिन मुझे इत्तला दी गई कि आप थोड़ी देर आए, मैं घर गया तो मुझे बतलाया गया कि एक बच्ची है तो उसको जो पहले लेने आता था वो नहीं आया, कोई और आया। मैंने उसके भाई को फोन किया कि आप लेने नहीं आए, कहने लगे ये कजन है हमारा, इसके साथ भेज दें आप, हमारा ही कजन है खालाजाद। मैंने कहा यार आप कहाँ हो, कहने लगे मुझे 20-25 मिनट लग जाएंगे। तो मैंने कहा अभी क्लासें भी जारी हैं तो आप ही आ जाना खुद ही, लगा सब आप भेज दें मुझे इतबार है इस पे। मैंने उसको एक बात कही जो आपको भी कहता हूं, मैंने कहा यार तुम्हें इतबार है तो अल्लाह रसूल को इतबार क्यों नहीं, उन्होंने क्यों गैर महरम बनाया, अजीब तमाशा है। मुझे पुप्पी जात पे खाला जात पे मामू जात पर इतबार है, नबी पाक को क्यों नहीं? आपको ज्यादा प्यार है लोगों से या नबी पाक को उम्मत से ज्यादा प्यार है? क्या मतलब तमाशा है, क्या मिजाज बना लिया मैंने और आप? नबी पाक ने एक शख्स पर एतबार नहीं किया, पर मैं इससे पर्दा करूं, आपने और मैंने कैसे कर लिया? नबी पाक ने खाला जात पुप्पी जात देवर पर जेठ पर साले पर बहनोई पर एतबार नहीं किया, पाबंदी लगा दी, तूने कैसे किया? तुझे तेरे दिल में ज्यादा दर्द आया, तू ज्यादा दीन को समझने लगा है, इंसानियत ज्यादा उछल आई है तेरे अंदर, एतबार क्या होता? याद रखना दुनिया में जितने घर तबाह हुए उन लोगों की वजह से नहीं हुए जिन पर एतबार नहीं था, उनकी वजह से हुए जिन पर एतबार था। घर का बेटी लंका डाए, बाहर वाले आके कभी भी घर में कोई नकबजनी नहीं करते, जब भी करते एतबार वाले करते। मेरे रसूल पाक अलैहि सलातो सलाम की वो अजवाज जिन पर अल्लाह को इतना एतबार है कि रब कहता है मेरे महबूब की बीवियों तुम्हारी जैसी दुनिया में दूसरी है ही कोई नहीं, अल्लाह को इतना एतबार है। लेकिन एक नाबीना सहाबी आए तो हुजूर की दो अजवाज बैठी थी तो नबी पाक ने फरमाया पर्दा करो, या रसूलल्लाह वो तो नाबीना है, फरमाया तुम्हें तो नजर आ रहा है ना, तुम्हारी आंखें तो खुली हुई है, हुजूर को एतबार नहीं था, बस कर दे। सबसे बड़ा जालिम वो है जो कहता है मुझे बेटी पे एतबार है, वो जालिम है, वो अपनी बेटी के साथ जुल्म कर रहा है। जो कहता है मुझे एतबार है, कॉलेज जा रही है यूनिवर्सिटी जा रही है अकेले आ जा रही है मुझे एतबार है, ये जुल्म कर रहा है बच्ची के साथ। वो तो बच्ची है, उसका तो ज़हन कमजोर है, हो सकता है साफ दिल हो लेकिन सामने जो शैतान चौकों में गलियों में दाएं बाएं घूम रहे हैं वो तो साफ दिल नहीं है ना, वो तो मासूम तबा नहीं है ना। तो बाज़ोकात बड़े अच्छे नफीस बच्चे भी शैतानों का शिकार हो जाते हैं, खुदा का खौफ करें। हजरत उस्मान गनी की जिंदगी, हजरत उस्मान फरमाते हैं जो महरम औरतें थी उनकी तरफ भी आंख भर के नहीं देखा, इसलिए कि वो खातून है, मैं मर्द हूं, मेरी हया माने। आज लोगों को शौक हो गया औरतों की मजलिस में दौड़ दौड़ के जाना, वहां बैठना, वहां वक्त बिताना। पीराने उजाम कहते हैं कि वो दरवेशनियों के बीच बैठे हैं जी, बाप बेटी होते हैं जी, मुरीदनी और पीर। मैंने कहा कोई नहीं होते, उस रिश्ते पर इस्तदलाल है। आला हजरत फरमाते वाजिब है पर्दा पीर और मुरीदनी का, ये पर्दा वाजिब है। अगर कोई शख्स इस तरह बेपर्दा बैत लेगा बीच में बैठेगा तो उसका तो मुरीद होना वैसे ही हराम है, जायज ही नहीं है। ये सारा दिन तवीज धागे के लिए बैठा रहे और बीबियों से गुफ्तगू करता रहे, खुदा रहा। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी में जो बातें हमें बहुत ज्यादा मिलती हैं उनमें नफासत है, आपकी हया है, सखावत है। एक बात और सुन लें, बड़ा सताया गया हजरत उस्मान गनी को, प्रोपेगंडे किए गए, आपके खिलाफ मुहिम चली, अब्दुल्ला इब्ने सबा ने बड़ी मुहिम जोई की आपके खिलाफ, यहूदियों ने मुसलमानों का रूप धार कर बड़ा आपको सताया, तकलीफें दी जी आप अपने रिश्तेदारों को बड़ा देते हैं। फरमाया करते थे जेब से देता हूं, माले खजाना से नहीं देता।
हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला को बड़ा सताया गया। ये वाहद खुलफाए राशिदीन में खलीफा है जिनका 40 दिन पानी बंद किया गया, खाना नहीं आने दिया गया। लेकिन कमाल हस्ती हजरत उस्मान गनी की, मौला अली जैसे शेरों ने जाके कहा आप इशारा करें, ये जो आपके खिलाफ निकले हुए हैं तो एक तलवार से मार दिए जाएंगे। तो हजरत सैयदना उस्मान गनी फरमाने लगे, मैं वो वाला मेंढा नहीं बनना चाहता जिसकी वजह से मदीने की गलियां रंगीन हो जाए। अमन का काब खिलाफत छोड़ दें। फरमाया हुजूर ने कहा था अल्लाह तुम्हें एक कमीज पहनाएगा, लोग उतारना चाहेंगे, तुमने उतारनी नहीं। सब्र से, हौसले से, इत्मीनान से, ये वाहद हस्ती है हजरत उस्मान गनी, इन्होंने शहादत कबूल कर ली लेकिन तलवार नहीं चलने दी, लोगों को एक दूसरे के गले नहीं काटने दी। वो शख्सियत है हजरत उस्मान गनी की। लेकिन बड़ा सताया गया, बड़ा प्रोपेगेंडा। मुझे बताइए इसके बारे में अल्लाह कुरान की आयतें नाजिल कर दे और जिसके बारे में मुस्तफा करीम एक बार नहीं तीन बार जन्नत की बिशारत अता कर दे। कोई बंदा हमें तारीख बताए, हवाले दे, कहानियां सुनाए तो हम उसकी कहानियां देखेंगे या नबी पाक का फरमान देखेंगे? बोले जाके, बोले जाके, किसी कहानी पर कभी भी कान। बस एक हदीस मैंने बड़ी दफा सुनाई है, फिर सुनाता हूं, तिर्मिजी में है, नबी पाक जनाजगाह तक गए जनाजा पढ़ने। या रसूलल्लाह फला आदमी इंतकाल कर गया, जनाजगाह तक तशरीफ ले गए जनाजा पढ़ाने, लेकिन जनाजगाह तक पहुंचकर महबूब ने फरमाया इसका जनाजा नहीं पढ़ाना। या रसूलल्लाह क्यों? फरमाया इसलिए कि ये उस्मान गनी से बूझ रखता था, तो हुजूर तो उसका जनाजा नहीं पढ़ते। खबरदार किसी दास्तान पे कान ना धरे, अकलें दौड़ाते फिरते हैं लोग, ऐसे हुआ था तो वैसे हुआ था, तो उसने कहा था तो इसने कहा था, हमें इसकी उसकी नहीं खबर, हमें तो मुस्तफा का पता है। जो हुजूर ने जिनकी शान बयान कर दी उनकी शान पर हम किसी तारीख का हवाला मजीद जरूरत महसूस है। बस अपनी तबीयत में सादगी और सफाई पैदा करें, सखावत पैदा करें, हया पैदा करें, ये हुसन है। इस हुसन को हजरत उस्मान गनी ने तकसीम किया है, अल्लाह समझने की तौफीक अता फरमाए।